दोस्तों आज की वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ कि FZ वर्जन 2, ठीक है, 2018 का मॉडल है ये। तो दोस्तों इसमें एक खटखट मतलब इंजन जब स्टार्ट होता है, स्टार्ट होने के बाद वो टैपेट का नॉइज़ तो नहीं है, लेकिन किसी अलग ही पार्ट का नॉइज़ लग रहा है, ठीक है। तो वही देखना है, वो देख के अपन क्या सॉल्यूशन निकलता है वो देख लेते। मेरे ख्याल से एक तो ब्लॉक पिस्टन हो सकता है या फिर बेरिंग अगर रहेगा तो ज़्यादा करके ऐसा साउंड क्रैंक के बेरिंग का ही रहता है। क्रैंक के बेरिंग या फिर कनेक्टिंग रॉड जो क्रैंक को जो लगा हुआ रहता है कनेक्टिंग रॉड, उसमें अगर प्ले रहेगा, ज़्यादा प्ले रहेगा तो ऐसा साउंड आता है। तो अपन एक बार देख लेते हैं क्या है वो। मैं आपको गाड़ी दिखा देता हूँ। ये है FZ-S जो 2018 का मॉडल है, मतलब वर्जन 2 से मैं खाली थोड़े बहुत चेंजेस कर दिया। और ये FI है, FI इंजन है, ठीक है। तो दोस्तों अभी बैटरी इसका पूरा डाउन है, तो अभी एक बार अपन बैटरी भी चार्ज करने दे देते हैं और उसके बाद एक बार फिर से इसका साउंड सुनेंगे, ठीक है। तो बैटरी चार्ज करने को दे देते हैं, फिर आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। जिसका गाड़ी है, कस्टमर एक बार मेरे पास आया, मुझे बोल रहा है भाई इसमें बहुत गंदा साउंड आ रहा है इंजन में। उसको बोला भाई गाड़ी अपन एक बार देख लेते। एक्चुअली क्या होता है, उसने SC प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट लगाया हुआ था, तो उसको कम से कम साल 1.5 साल उसने कंटिन्यू रखा एग्जॉस्ट को। अभी वो फिर से स्टॉक एग्जॉस्ट पे आ गया। क्यों? तो उसका गाड़ी का जो इंजन का साउंड था वो चेंज हो चुका था, जैसे कि मैंने पहले बताया। तो वो बंदे ने फिर से वो स्टॉक एग्जॉस्ट लगा दिया। अभी इसके पीछे रीज़न क्या है मुझे पता नहीं, लेकिन वो ऐसा बोला मुझे कि भाई साउंड तो इंजन का पहले ही चेंज हो चुका था, इसलिए मुझे लगा कि एग्जॉस्ट की वजह से ऐसा कुछ इशू रहेगा। तो मैंने उसको पूछा कि भाई एग्जॉस्ट क्यों लगा है, मतलब बोलता है भाई बस ऐसे शौक। तो बोला ठीक है चलेगा, अपन एक बार देख लेंगे गाड़ी को। देखने के बाद एग्जैक्ट पता चलेगा कि क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो अभी देखते क्या है वो प्रॉब्लम क्या है। एक बार देखने के बाद ही हमें आगे का पता चलेगा कि एग्जैक्ट क्या काम है, ठीक है। मतलब आफ्टर मार्केट अगर एग्जॉस्ट लगाते हो तो भाई थोड़ा बहुत तो इंजन पे लोड आएगा, फिर कुछ ना कुछ तो खराबी होनी है। एसी प्रोजेक्ट हुआ है या एक्रापोविक हुआ है, जो मतलब परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट रहते हैं वो आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट वो हाई सीसी के गाड़ियों के लिए अच्छा रहता है। तो दोस्तों अभी इंजन खोलना स्टार्ट करता हूँ मैं, फिर आगे देखते प्रॉब्लम क्या है, ठीक है।
निकाल दिया, ये देखिए हेड निकाल दिया है। अभी ब्लॉक भी निकाल के देखते, ब्लॉक में क्या तकलीफ है, क्या खराबी है, वो भी एक बार देख लेते हैं। ठीक है, मैं ब्लॉक भी निकाल लेता हूँ। दोस्तों ये है, ब्लॉक निकाल दिया है। अभी एक बार पिस्टन देख लेते। पिस्टन पे हल्का मार दिख रहा है। दूसरे साइड भी देख लेते हैं। दोस्तों अपन एक बार है ना इसको टॉप पे लेके आते हैं। टॉप पे लेके आके इसका क्रैंक और कनेक्टिंग रॉड में जो प्ले रहता है वो एक बार चेक कर लेते हैं। साइड प्ले तो नॉर्मल है, वो तो चलता है। जब कनेक्टिंग रॉड ऊपर नीचे अपन करके देखते हैं, उसमें प्ले नहीं होना चाहिए। उसमें प्ले आएगा तो बहुत गंदा आवाज आएगा, साउंड। तो प्ले तो नहीं है, साइड प्ले है। साइड प्ले वो होना भी जरूरी है थोड़ा बहुत, तो इतना तो चल जाता है। तो अभी मैं ये ब्लॉक और हेड दोनों लेके जाता हूँ लेथ वाले के पास, क्योंकि मेरे को थोड़ा डाउट है, क्योंकि हेड का तो कुछ काम नहीं लग रहा मुझे। वॉल्व भी सही है, ठीक है। ये सब क्लीन कर दिया है मैंने, ठीक है, क्लीन कर दिया है, देख लो एक बार, एकदम सही से क्लीन किया हुआ है। क्योंकि वॉल का तो मुझे अपना वॉल के साथ हेड का भी कुछ काम लग रहा नहीं, क्योंकि गाइड भी सही है इसका, ठीक है। तो भी एक बार लेके जाते, लेके दिखा देंगे लेथ वाले को, ठीक है। और ब्लॉक पे जो थोड़े बहुत स्क्रैच आए हुए, मार लगा हुआ है, वो भी दिखा देते हैं। एक्चुअली पिस्टन भी मैंने निकाल लिया है, पिस्टन को थोड़ा क्लीन किया है मैंने, इसलिए इतना अच्छा दिख रहा है। ऊपर से भी एक बार लेके जाएंगे सब और दिखा देंगे, ठीक है। मैं कंटिन्यू करता हूँ, ये रिटर्न लेके आऊँगा, फिर बताऊँगा क्या काम किया क्या नहीं किया, ठीक है दोस्तों। फिर कंटिन्यू करते आगे। तो दोस्तों मैंने ये ब्लॉग बना के लाया है, ठीक है। ये ब्लॉग बना दिया है, दिखेगा शायद, ऑयल लगाया हुआ है थोड़ा इसलिए। और ये हेड में भी कुछ खराबी नहीं थी, हेड भी सही है एकदम, कुछ टेंशन नहीं है इसमें। वॉल भी किधर से बैंड या लीकेज होने के चांसेस नहीं है इसमें, ठीक है। अभी पिस्टन इधर लगा दिया है, पिस्टन लगाने के बाद अभी इसको ब्लॉक को उसके ऊपर चढ़ा देंगे, ठीक है। वो होने के बाद फिर
इसको भी चढ़ा देंगे हेड को। तो कंटिन्यू करते आगे। दोस्तों अभी पैकिंग लगा देते, पेपर पैकिंग जो आता है वो लगा देते। हेड चढ़ा दिया है मैंने, अभी फिटिंग कर रहा हूँ। मैंने ब्लॉक, हेड और कवर, ठीक है, कवर और ये थ्रोटल बॉडी सब इंस्टॉल कर दिया है। ठीक है, अभी बैटरी इंस्टॉल करेंगे। बैटरी मैंने निकाल के रखा हुआ है, एक्चुअली ड्रेन हो चुका था पूरा, इसलिए बैटरी चार्ज करके लाया। फिर अभी चालू करके एक बार देखते हैं कोई साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है दोस्तों, फिर कंटिन्यू करते हैं।